अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप व्यूअर्स? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हों। तो जी सुबह का टाइम है और यहाँ पे मैं बना रही हूँ जी अपनी हांडी। ये है शलजम बना रही हूँ, सादा शलजम। ठीक है। अच्छा, साथ ही मैं चिकन फ्राइड सैंडविचेस भी बनाने जा रही हूँ। थोड़ा सा चिकन मैंने लिया है, बिल्कुल ही थोड़ा सा। तो बेटे के लिए बना रही हूँ, बल्कि 3 लोग खा सकते हैं अच्छा खासा। तो इसमें जी मैंने नमक, तिक्का मसाला और थोड़ा सा सिरका और अदरक लहसुन पाउडर थोड़ा सा डाल लिया था। और फिर मैं तकरीबन 2 घंटे तो हो गए हैं कि इसको ऐसे मैरिनेट करके रखा हुआ था। अब इसको फ्राई करते हैं और फिर उसके बाद इसके मैं चिकन फ्राइड सैंडविचेस बना लेती हूँ। अच्छा, वही चिकन जो है मैंने अभी थोड़ा सा तेल लेके 3-4 टेबल स्पून और मैं इसमें फ्राई करती हूँ अभी चिकन। चिकन हमारा पक चुका है। ठीक है, चूल्हा मैंने बंद कर दिया। अब इसको फ्राई करने के लिए मैदे का बैटर बनाते हैं। ठीक है, मैदे का बैटर बनाने के लिए मैंने हाफ कप मैदा लिया और 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। तो इसको मिक्स करके बैटर बनाते हैं। थोड़ा सा पानी डालिए
ये हमारे क्रिस्पी फ्राइड चिकन सैंडविचेस तैयार हैं रमज़ान के लिए। एक और ज़बरदस्त रेसिपी। देखें अंदर से इसके लुक बहुत ही यमी है। तो चलिए जी, आप भी जी बनाइए और अपने घर वालों को खिलाइए। रमज़ान में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए जी, मेरी इजाज़त चाहती हूँ आप लोगों से। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और बेल का बटन भी दबा दें। थैंक यू वेरी मच। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।